क्या नाम है आपका? श्याम बिहानी। कहाँ से आए हैं आप? मैं कन्नाडी रोड इंदौर से। क्या परेशानी थी आपको? ये मेरे जक लगा था, बैक पेन वाला, रीढ़ की हड्डी के नीचे। ओके, कब से है ये दिक्कत आपको? ये मेरे पिछले 1 हफ्ते से था। 1 हफ्ते से था। क्या क्या करने में आपको दिक्कत आ रही थी? मेरे को जैसे बैठने में, खड़ा होने में, बैठ के खड़ा होने में, चलने में खिंचाव दर्द होता था। ओके, यहाँ आने से पहले आपने कहीं दिखाया किसी डॉक्टर से? नहीं दिखाई, यही आया था सबसे पहले आप यहीं आए? सबसे पहले। अब कैसा है आपको? अब बिल्कुल 100% ठीक है, मेरा बिल्कुल ठीक है। अभी कोई दिक्कत आ रही है? कोई दिक्कत नहीं, कोई खिंचाव नहीं, कोई पेन नहीं, कुछ भी नहीं? कोई भी काम करने में कोई परेशानी? कोई परेशानी। बैठ भी सकता हूँ, पाल की भी मार सकता हूँ। ओके, यहाँ का पता कैसे चला आपको? यहाँ का पता मेरी बहू ने भी दिखाया, मेरी मिसेज ने दिखाया और लोगों से मालूम भी पड़ा। ओके, थैंक यू।